इधर निकलती थी आपको, और यहाँ से पूरी नीचे साइटिका की नर्व जो है कंप्रेस हो रही थी, जिसकी वजह से L4-5 से आपको नस दबके और दर्द आ रही थी। यही थी ना? कितने टाइम से थी ये? काफी टाइम से थी। साल 2 साल। छोड़ो। बस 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 बस, पूरी कमर तक खुली करो, बहुत प्यार से कर रहा हूँ। बस बस